नमस्ते भैया। नमस्ते भैया। आप कहाँ से आए? नासिक महाराष्ट्र से। और गांव? क-इगतप। जिला कौन सा लगता है? नासिक लगता है। नासिक। हाँ। कितना भैंस लिया? 5 भैंस लिया। 5 भैंस लिया। आप कहाँ पे आए? भावनगर में। कौन सी डेयरी फार्म पे? बंसी डेयरी फार्म पे। आपने कितनी भैंस लिया? 5 भैंस लिया। और जनेली कितनी है? जनेली 4 है, एक गाभिन है। एक गाभिन है। हाँ। और माल कैसा मिला आपको? बढ़िया मिला। आप बोल रहे थे वो टाइम में वो हिसाब से माल मिला ना? हाँ, सब जैसा मैंने बोला वैसे आपने अवेलेबल करा। आपने 2 टाइम दूध निकाला? हाँ, निकाला। जो बोला वही निकला ना दूध? वही निकला, वही निकला। कुछ धोखाधड़ी वाला और फ्रॉड वाला? कोई धोखाधड़ी वाला काम नहीं। और कोई कस्टमर आना चाहता है तो आ सकता है? कोई कस्टमर आना चाहता तो आ सकता है। मुकेश भाई का व्यवहार बहुत अच्छा है। हमारे साथ 2 दिन घूमने में कैसा रहा आपको? बहुत अच्छा लगा। कोई तकलीफ नहीं हुई। रहने का और खाने का सब सुविधा अवेलेबल सब है ना? हाँ, सब है। कोई भी कस्टमर आए तो? नहीं, कोई धोखाधड़ी का काम कोई धोखाधड़ी वाला नहीं। हाँ। चलो हम भैंस दिखा देते हैं। चलो दिखा। इधर आ।